लोग आधी रात में किसी की यादों में रोते होंगे पर मुझे तो लग जाती है भूख। ये डायलॉग आज मेरे पे पूरा फिट हो रहा है क्योंकि आज मैं काम ही ऐसा कर रही हूँ। रात के 11:30 बजे से बनाने जो मैं जा रही हूँ। वैसे तो मैं इसे सुबह में भी बना सकती थी पर उतना देर कौन वेट करे। जब भूख अभी लगा है तो बनाऊंगी भी अभी ही ना, चाहे रात के 11:30 बजे या फिर 12 बजे। बनाएंगे जब भूख लगेगा तभी ना। फिर क्या, मैं चली जाती हूँ किचन में फटाक से और सारा वेजिटेबल्स जो भी था जैसे कि खीरा, टमाटर, प्याज, ये सबको कट कर लेती हूँ। साथ ही साथ इसमें आज मैं कॉर्न भी डाल रही हूँ। वैसे मैं कॉर्न वाला पहली बार बना रही हूँ। और फिर मेयोनीज और केचप डालकर इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद इसे ब्रेड में लगाकर अच्छे से बटर लगाकर मैं सेक लेती हूँ तवा में। बस रेडी हो गया था ये मेरा सैंडविच, जो कि रात के 12 बजे तो कंप्लीट हो गया था। उसके बाद मैं तो खाई, अपनी बहन को भी दी और देखो कितने मजे से हम लोग खा रहे। इसे बहुत ही सही बना था ये। और ये सब करते करते रात के 12:30 बजने वाला था। फिर मैं बर्तन भी धो देती हूँ।